जन्म के बाद हर बच्चे का हियरिंग टेस्ट कराना बहुत जरूरी है। भारत में 1000 में से 5 बच्चों को हियरिंग की प्रॉब्लम पाई जाती है। अगर आप जन्म के समय ये टेस्ट नहीं कराते हैं तो 1 साल के बाद आपको पता चलता है, जब बच्चा बोल नहीं पाता है, सुन नहीं पाता है, कि बच्चे को हियरिंग की प्रॉब्लम है। अगर आप इसको इनिशियल स्टेज में ही डायग्नोस कर लेते हैं तो आप बच्चों को हियरिंग एड्स प्रोवाइड करा सकते हैं या फिर लेटर ऑन लाइफ में बच्चों को स्पीच थेरेपी दिलवा सकते हैं टाइमली। इसीलिए जन्म के समय हर बच्चे का हियरिंग टेस्ट कराना बहुत जरूरी है।